क्या नाम हो गया आपका? साहिस्ता परवीन, कहाँ से हैं आप? कोलकाता से हूँ। ये बताइए आपको कौन सा नेता पसंद है? मुझे मोदी तो बिल्कुल पसंद नहीं अच्छा, है, क्यों पसंद नहीं है? एक मिनट रुक जाइए। क्योंकि वो हेट्रेड फैलाता है। एक मिनट, आपको कैसा लगता है कि वो नफरत फैलाते हैं? क्योंकि वो कॉम्युनल, कोई सारा उनका जो भी एजेंडा रहता है सब कॉम्युनल पे रहता है। वो जिस तरह से झगड़ा लगाते हैं मुसलमान और हिंदू के बीच, वो बहुत गलत है। मुझे यही लगता है कि वो जब से आए यहाँ आपको पे कैसे लगता है कहाँ? हर जगह से लगता है, आप एनआरसी सीए हर जगह में देख लीजिए, सारे जगह में मुस्लिम और हिंदू जब से वो आए 2014 से तब से लेकर अभी तक हर जगह हम अपने स्कूल और कॉलेजेस में देख चुके हैं किस तरह हिंदू और मुस्लिम स्टूडेंट में बहुत इत्तेफाक हो चुका है। बुलडोजर भी बात हो रही है, बुलडोजर चल रहा है जगह जगह, तो क्या वो भी सिर्फ मुसलमानों पे चल रहा है? नहीं, ये सारा जो पॉलिटिशियन होता है ना, वो तो बैठकर अपने ऑफिस में रहता है, वो लोग थोड़ा थोड़ा भड़काते हैं। जिस तरीके से हिंदू मुस्लिम सब में आपस में झगड़े होते रहते हैं और ये बुलडोजर भी इसी वजह से चलता है।